दोस्तों, आप लोगों ने कई वाटरफॉल्स देखे होंगे जिनका पानी नॉर्मली झरने से गिरने के बाद किसी नदी या समुद्र में जाकर मिल जाता है। लेकिन मैं आज आपको बताऊंगा एक ऐसे वाटरफॉल के बारे में जिसका पानी झरने से गिरने के बाद एक गड्ढे में जाकर रहस्यमयी तरीके से गायब हो जाता है, जिसका आज तक कोई स्रोत नहीं मिला है। दोस्तों, ये वाटरफॉल है मिनीसोटा के जस्सी आर मैग्नी स्टेट पार्क में, जिसका नाम है द डेविल्स फॉल। इसमें झरने से गिरने वाला पानी एक डीप पिंड में चला जाता है, लेकिन इसके बहाव का आज तक पता नहीं चल पाया है। इसमें लोगों ने जीपीएस ट्रैकर, पिंक पॉल बॉल और कई सारी चीजें फेंकी है। अपनी जिज्ञासा के चलते लोगों के द्वारा फेंकी गई चीजों का आज तक पता नहीं चल पाया है। अगर आप भी ऐसी ही विचित्र चीजों को जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।